क्या आपको पता है एक इंसान को 68 साल तक लगातार हिचकी आई थी और हम तो 2 मिनट की हिचकी से परेशान हो जाते हैं। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। तो देखो, अमेरिका के रहने वाले चार्ल्स ओसबोर्न को 1922 में एक जोर की हिचकी आई और वो हिचकी लगातार 68 साल तक चली और उन्होंने लगभग 43 करोड़ बार हिचकी ली। डॉक्टरों का कहना है कि उनके दिमाग के उस हिस्से में चोट लग गई थी जो हिचकी को रोकता है। दवाई सुई तो काम आई नहीं, इनका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में आ गया। बाकी ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर